दोस्तों लाइट एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है जो वेव की प्रॉपर्टी शो करती है। वही साउंड एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है जो कि सेट ऑफ कंप्रेशन और रेरफैक्शन से बनती है। दोस्तों एयर मीडियम में लाइट की स्पीड 3 × 10⁻⁸ मीटर पर सेकंड है। वहीं अगर हम बात करें साउंड की स्पीड की तो वो करीब 346 मीटर पर सेकंड होती है। वैक्यूम या एयर में ज्यादा तेजी से ट्रैवल करती है और वाटर या सॉलिड मीडियम में उतनी ही धीरे ट्रैवल करती है। वही साउंड वेव सॉलिड मीडियम में सबसे ज्यादा फास्ट ट्रैवल करती है, फिर लिक्विड मीडियम में उससे थोड़ी धीरे एंड एट लास्ट एयर मीडियम में सबसे स्लो ट्रैवल करती है। दोस्तों लाइट और साउंड दोनों ही एक टाइप की एनर्जी है जो वेव की फॉर्म में ट्रैवल करती है। पर क्या आपको पता है कि लाइट वेव्स वैक्यूम में भी ट्रैवल कर सकती है बिना किसी मीडियम के। वही साउंड वेव्स सिर्फ मीडियम्स में ट्रैवल कर सकती है और वैक्यूम में नहीं। तो दोस्तों अगर आप स्पेस में जाकर चिल्ला भी दोगे तो भी आपकी आवाज किसी को नहीं सुनाई देगी। दोस्तों ऑले रॉयमर नाम के एक शख्स ने लाइट की स्पीड की डिस्कवरी की थी 1676 में। वही साउंड की स्पीड की डिस्कवरी 1826 में हुई थी, जिसे डैनियल कोल्लेडन नाम के स्विस फिजिसिस्ट ने डिस्कवर किया था।